हुजूर ने फरमाया कि जन्नत के दरवाजे उस शख्स के लिए खोल दी जाएंगे जो एक मर्तबा ये दुआ पढ़ लेगा, और जो शेयर करेगा, आपके शेयर करने की वजह से अगर किसी ने पढ़ ली तब भी आपको ये सवाब मिलेगा। अब वो दुआ कौन सी है सुन लीजिए आप ध्यान से, मैं स्क्रीन पे भी लिख दूंगा, आप इसको वीडियो को सेव कर लेना, कहीं ये वीडियो डिलीट ना कर दी जाए। दुआ क्या है, बहुत इजी है, आप मेरे साथ पढ़ सकते हो। अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि हम्दन कसीरन कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुकरतन व असीला। इस दुआ को एक मर्तबा पढ़ोगे, आपके लिए आसमान के दरवाजे, जन्नत के दरवाजे ओपन कर दिए जाएंगे और आपके हक में बहुत सारी